Hello friends, today we will see in this video for interview process in Ericsson Telecom company, job for fresher engineer. So in this video we will see how we can give interview for Ericsson Telecom company, and what interviewer can ask to you, and what question you need to know. So these are things we will know in this video, so keep watching. Okay, and if you are new, then you can subscribe my channel. Okay, so let's continue. So in telecom, okay, you will see they are calling, and they are taking interview face to face also, and they are taking interview on telephonic also. Okay, so first, if they will call, then they will confirm first your name, okay, and then they will start to ask question. Okay, they will start first from introduction. Okay, they can ask to you, tell me about yourself. So when you are talking about yourself, then you have to say in short. Okay, do not do long. Okay, you need to say only yourself. Okay, what is your qualification, and you can take your father name if you want to take. Okay, but don't take your brother name and sister and mother name. Okay, that is not necessary. And you need to you can also say about your project related, whatever you have completed in university. Okay, so these are point you need to say when you have to say about yourself. Now also you have to explain your mini project that are done at the university, and they can ask question from your project. Okay, so make sure that whatever point you are mentioning in your resume, in your CV, so that point you need to know first, because they can pick up any point and they can ask to you. Okay, so make sure that. And third number, they can ask about, do you know about the sales side? Then you have to say yes. Okay, so before attending the interview, okay, before attending the interview, so you need to know these are point. Okay, what is the antenna, what is the coax, what is the RRU, distribution box, antenna cable, distribution box, fiber and power and fiber, bottom, BPU. These are things you need to know first. Okay, antenna, BTS, BSC, because these are basic point of telecom. Okay, so interview will ask to you, because they need to confirm first, because you have basic knowledge for telecom sector or not. You have, you did a study about telecom sector not before interview. Okay, so they will confirm for this. If you will tell everything, then interview will happy. So make sure that you need to know everything. So I will tell you what is RRU. Here you can see also, RRU means remote radio unit. Okay, distribution box we are using for power purpose. Okay, and power purpose and fiber cable purpose also. Okay, antenna cable, these are, you can see here, antenna cable for micro antenna. Okay, and distribution box here we are also using that support fiber and power and fiber. Okay, and this is bottom, and here we can see top. Okay, top we are installing antenna. Okay, and on top also we are installing RRU as per plan. And if we have rooftop type, rooftop site or building site, so we can also install RRU on bottom. Okay, BBU, you can see basement unit. Okay, basement unit, and FTTA means fiber to the antenna. So these are things you need to know first when you going to attend the interview on telephonic or face to face also. Here you can see this is antenna installed on tower, and this is greenfield site. We can also say tower or mast site. This is our power solution, and this is our BTS node B. Okay, this is shelter, and inside shelter we have BTS, that is called also node B, and BSC and RNC. So BTS is connected to BSC, and BSC is connected to MSC, and BTS also connected to RNC. Node B is called 3G. Okay, so the node B is connected to RNC, and our BTS is our 2G BTS is here, so BTS our connecting to BSC. Okay, what is the power solution? Power solution means we need power on tower.
on tower side, because we need to give power to the all equipment, okay, like RRU and BBU and transmission equipment, router, okay. So we need to give power to the all equipment power up, okay. So make sure that they will ask question related this thing, okay. So you need to know before when you going to attend the interview, okay. So that will be good for you. Then they can ask you this type of question, for example, okay. And question also will depends on project related. So whatever upcoming project in Ericsson, and whatever interviewer taking, interviewer asking to you question, so that will be also some project related. If you are fresher, however, they will ask question something their project related, okay, whatever project coming Ericsson or whatever is going on, okay. So make sure that they will ask question in basic, okay. That question will be basic related, okay, like what is the BBU, what is a BTS, what is RRU, what is RRH, radio, GSM, type of antenna, transmission, optical cable, jumper, feeder and power cabinet related. They can ask type of tower and type of BTS. So these are question is basic, so you need to know first, okay. What is the BBU? BBU means basement unit, okay. What is BTS? BTS means base transceiver station. RRU means remote radio unit. RRH means remote radio head, okay. Radio, we are also using microwave radio, microwave antenna, that is also called radio. GSM means global system for mobile. Type of antenna, we have many type of antenna which is manufactured by company, like we are using Andrew antenna, we are using Comba antenna, we are using Kettering antenna. So this type of antenna you can say to interviewer if they will ask type of antenna. And also in type of antenna also depends on port. We have 2 type, 4 type, 6 type, 8 type, 10 type, 12 type. So these are antenna also comes under type of antenna, okay. Transmission, why we are using transmission? Transmission, we are using media purpose. We need to give media to technology, to the enable technology, okay. So these are transmission. Optical cable, what is the optical cable? Optical cable we are using to connect BBU to RRU, okay. So an optical cable also called CPRI cable. What is the jumper cable? Jumper cable we are using to connect radio to antenna, RRU to antenna, okay. What is the feeder? Feeder also we are using to connect radio to antenna. If our radio install on bottom and our antenna install on top, our radio to antenna is too far, like 20 meter 30 meter, so that time we are using feeder. We are not using jumper, okay. So that time also we need to use feeder. If some difficult is there, we need to connect to radio and we are facing some difficult, so that time also we need to connect jumper to feeder, okay. We need to use connector in between, okay, and we will connect to radio, okay. So that time we are using feeder. Power cabinet related, as you know that, as I told, the power cabinet we are using for power purpose, okay. We are using DC power in telecom sector, and we need to take power from power cabinet to give the all equipment, okay. Type of tower we will see in this video later, and type of BTS, we have 2 type of BTS, indoor BTS and outdoor BTS, okay. So these are question they can ask to you. So before you attending the interview, you need to know everything. Why I'm telling again, because this thing they will ask to you, okay, and this is mandatory, you need to know about this, these are thing, okay. Here we can see here some Ericsson equipment also, and here in this picture we can see Ericsson radio system, okay. They are using mini link, front hall 6389, battery they are using 6312, router they are using 6371, basement they are using 6502, basement they are using 6303, and radio they are using vault radio, radio they are using 4478,
444-2 रेडियो 5121-45G रेडियो 6488-45G रेडियो 3246 दीज आर रेडियो फॉर यूजिंग फॉर 5G एंड वी हैव ऑल्सो BBU वी हैव दिस इज मिनी लिंक वी हैव राउटर एंड दिस इज बेसबैंड दिस बेसबैंड सपोर्ट अप टू 5G आई मीन इट सपोर्ट 2G 3G 4G एंड 5G बेसबैंड 6620 इट सपोर्ट 2G and 3G and 4G it support it is not supporting 5G. Okay, here also we can see another behave basement P614 and also we have one more basement here, basement C608. So these are basement related, you can Google it and you need to know about for these are equipment. Okay, what is the specification and what technology these are supporting. Okay, then they can ask to you about tell me about 2G 3G 4G and 5G configuration on site related Ericsson hardware. So if you want to know about 2G and 3G and 4G configuration, so you can watch video on my channel. Okay, I will put description I will put this link in description. Okay, so that you can click on that, you can watch and you can and know about what is the 2G and 3G 4G configuration and how I mean connecting basement to antenna, basement to radio, radio to antenna, okay, and what they're using here, I mean jumper cable, RET cable, power, fiber, media. So you'll know everything, I mean all thing in this video. Okay, so please go and watch. And third number, they can also ask what is the what is BTS? BTS, you know already. I told you, base transmission station. BSC. BSC means base station controller, because BTS is connecting to BSC. MSC means mobile station controller. BSC is connected to MSC. The difference between BTS and BSC. What is the BTS and BSC? So here we can see here. BTS means your tower, and BSC means your base station controller, because BTS is connecting to BSC. Okay, one BSC can handle. I mean 100 BTS, 200 BTS, it depends on BSC. BSC has also many type, I mean low cap, high cap, flexi BSC. So okay, so depends on BSC. Okay, so these are difference you can say to interviewer. Okay, interviewer will happy. Okay, no issue. And see here, BTS connected to BSC and BSC to connect to connected here MSC. Okay, so these are path here. If you in this is called also architecture for 2G technology. Okay, now we can see here type of mobile tower. Okay, so we have different type of tower. First we can see ground based tower. So this is ground based tower. Okay, in short we call GBT. Second, RTT tower. RTT means rooftop tower. We can see here our tower will be installed on roof. Okay, RTP means rooftop pole. So here we can see our tower will install on roof, because and here you can see only single pipe. Okay, so that is why called rooftop tower, rooftop pole. Okay, because we have only single pole. Cow tower means sail on wheel. Okay, we can see here our tower will install on truck. Okay, you can see here. Okay, IBS in indoor base station, or you can see also in built solution, because there will be no antenna in outdoor. Okay, so that antenna will be indoor only, so that is why called IBS site. GBM means ground based monopole. Okay, you can see here this is GBM. Okay, ground based monopole. Okay, so last moment they may ask to you some question below, you can see here. Okay, they may ask first question, do you know about the Ericsson company? So you can Google it and you can know about Ericsson company before the interview. Okay, and second, they may ask why do you want to join Ericsson. So you can give you can say in positive, because I want to join telecom sector, and Ericsson is good company, so that is why I want to join Ericsson. Okay, so whatever I mean you need to say, but you need to say in positive. Okay,
थर्ड दे कैन आस्क व्हाई आर यू चूजिंग टेलीकॉम सेक्टर. सो यू कैन से ऑल्सो वी नीड टू वर्क वी नीड टू नो अबाउट टेक्नोलॉजी एंड से लाइक दैट. एंड वुड यू विलिंग टू वर्क इन डे एंड नाइट शिफ्ट? सो यू कैन से यस. ओके टेल मी अबाउट योर स्ट्रॉन्ग एरिया एंड वीक एरिया. सो इफ यू वर्क ऑन एक्सेल एंड इफ यू हैव वर्क ऑन पीपीटी, इफ यू हैव मोर नॉलेज एंड इफ यू वर्क ऑन कैड, सो यू कैन से अबाउट for that. Okay, because that is also come under a strong area. Okay, for weak area if you want to say then you can say, but if you're going to say something, but you need to say, I mean, not negative. Okay, not too negative. Okay, keep in short. Okay, and what are your salary expectations? So this is mandatory question. They can ask. All interviewer can ask to you, so you need to know. You need to say not exact. Okay, you need to say in average. I mean, like package. Okay, we need 6-5 like that. You can say. Okay, so these are mandatory question the interviewer can ask to you, and you need to know about whatever I told in this video. Okay, so now I will speak in Hindi because we have also Hindi viewer. So some Hindi viewer. They don't know English, they cannot understand English, so I will speak now Hindi so they can understand easily. Okay, so let's start in Hindi. So I will start from beginning again. हेलो फ्रेंड्स. फ्रेंड्स आज हम लोग बात करेंगे, जैसा मैंने आपको बताया कि हिंदी में बताऊंगा आपको, तो हम लोग बात करेंगे इंटरव्यू प्रोसेस इन एरिक्सन टेलीकॉम कंपनी जो फॉर फ्रेशर इंजीनियर. अगर आप फ्रेशर इंजीनियर हैं और टेलीकॉम में काम करना चाहते हैं, एरिक्सन कंपनी में काम करना चाहते हैं, तो ये इस वीडियो को देखिए. इस वीडियो में हम लोग बताएंगे मतलब किस तरह से इंटरव्यूअर क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे और आपको क्या जानना चाहिए. ठीक है, तो चलिए देखिए पूरा वीडियो. जनरली जो इंटरव्यूअर आई मीन टेलीकॉम सेक्टर में इंटरव्यू दो तरीके से लिया जाता है आपको. एक तो आपको फेस टू फेस आपको बुलाएगा, आपको फ़ोन करके कि आप आ सकते हैं इंटरव्यू देने के लिए. ओके, अगर आपके पास टाइम नहीं है ठीक है, तो आप टेलीफोनिक इंटरव्यू भी कर सकते हैं. मतलब आपको मतलब मोबाइल पे आपको फ़ोन करके आपको इंटरव्यू ले सकता है. ठीक है, तो अगर हाँ तो इंटरव्यू लेने से पहले आपको क्या करेगा, आपका नाम पहले कन्फर्म करेगा कि आप सही मतलब कन्फर्म करेगा कि वो सही बंदे से बात कर रहा है या नहीं कर रहा है. ठीक है, अगर नाम कंफर्म हो जाएगा तो स्टार्ट करेगा आपको इंट्रोडक्शन से. वो पूछेगा आपको कि टेल मी अबाउट योर सेल्फ. तो आप जब आप अपने बारे में बताते हैं तो आप शॉर्ट में रखिए उसको, आप ज़्यादा उसको लंबा मत खींचिए क्योंकि इंटरव्यूअर के पास भी टाइम नहीं है. ओके, अगर ज़्यादा खींचेंगे तो मे बी वो अच्छा फील नहीं कर सकता है, तो इसलिए आप शॉर्ट में रखिए. आपको सिर्फ अपने बारे में बताना है. ठीक है, अगर आप फादर का नाम लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं. आपने बारे में बताना है आप कहाँ से हैं और आपने कहाँ पे 10th का पढ़ाई की, 12th का, आपने कहाँ से इंजीनियरिंग की और क्या आपने प्रोजेक्ट किया, ये सब चीज़ें आप बता सकते हैं. ठीक है, ये आपके बारे में हो गया. दूसरी चीज़ है कि जैसे आपको एक्सप्लेन करना है. ओके, ये सब चीज़ें हो गया तो आपको एक्सप्लेन करना है आपके प्रोजेक्ट के बारे में इन शॉर्ट में. ओके, आपने मतलब जो प्रोजेक्ट किया है वो कहाँ पे यूज होगा और क्या बेनिफिट है, उसका एप्लीकेशन क्या है, उसके बारे में आपको बताना है. और हाँ, अगर आप प्रोजेक्ट आप मेंशन कर रहे हैं सीवी में, रिज्यूमे में, व्हाट जो भी पॉइंट आप मेंशन कर रहे हैं वो पॉइंट को आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है बिकॉज इंटरव्यूअर उस पॉइंट को पिकअप करके आपसे पूछ सकता है. ठीक है, तो ये ध्यान में रखिएगा कि जो भी पॉइंट आप मेंशन कर रहे हैं रिज्यूमे में, सीवी में, तो आपको याद रहना चाहिए. आपको थर्ड नंबर क्वेश्चन है वो पूछेगा आपको डू यू नो अबाउट द सेल साइड. सो आपको बोलना है यस, आई मीन बिकॉज वो आपसे पूछना चाहता है कि आपको बेसिक नॉलेज है कि नहीं टावर के बारे में. ओके, तो टावर के बारे में आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए बिकॉज अगर आप इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं तो पहले आप एक काम कीजिए, गूगल कर लीजिए और या मेरे चैनल पर देख सकते हैं मतलब टावर पर क्या क्या होता है और टावर के नीचे में क्या क्या होता है. ठीक है, ये सब चीज़ें आप देख सकते हैं. जैसे टावर के ऊपर में हम लोग एंटीना इंस्टॉल करते हैं, कोएक्स यूज करते हैं, RRU2 एंटीना, RRU रिमोट रेडियो यूनिट कहलाता है, डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स एंड फाइबर ये सपोर्ट करता है.
ये आप बॉटम हो गया, यहाँ पे हम लोग बीबी इंस्टॉल कर सकते हैं, बीबी हो गया बेस यूनिट, एफटीटी है यहाँ पे इंस्टॉल करते हैं, एफटीटी हो गया आपका पावर टू द एंटीना, ये आपको माइक्रोवेव एंटीना हो गया, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये बेसिक क्वेश्चन है टेलीकॉम का, ओके। इस पिक्चर में भी आप देख सकते हैं इस तरह का एंटीना होता है, इस तरह का एंटीना होता है आपका, यहाँ पे एंटीना आप देख सकते हैं, ये माइक्रोवेव है, ये टावर मास्ट है, इसको हम लोग ग्रीन फील्ड टावर भी बोलते हैं, शॉर्ट में बोलते हैं जीवीटी, और ये लैंड है आप देख सकते हैं, ये पावर सोल्यूशन है जहाँ से हम लोग पावर लेते हैं और देते हैं अपने आरआरयू और बीटीएस को, ठीक है। और ये बीटीएस है और ये नोड भी है, बीटीएस में आपका 2G हो गया बेस ट्रांसीवर हो गया, नोड भी मतलब 3G होता है, और बीएससी हो गया बेस स्टेशन कंट्रोलर, ये आरएनसी हो गया रेडियो नेटवर्क कंट्रोल, ठीक है। बीटीएस जो है आपका बीएससी से मतलब कनेक्ट रहेगा, और नोड भी आपका रहेगा आरएनसी से कनेक्ट रहेगा, ठीक है, रेडियो नेटवर्क कंट्रोल से कनेक्ट रहेगा, ठीक है। अगर बीटीएस और बीएससी जो है आपको बैकहोल के थ्रू कनेक्ट होता है, आई मीन फाइबर के थ्रू कनेक्ट होता है, ठीक है। माइक्रोवेव के थ्रू भी कनेक्ट होता है, ऐसा नहीं है कि मतलब फाइबर के थ्रू ही होता है, माइक्रोवेव के थ्रू भी होता है कनेक्ट, ओके। तो ये ध्यान में रखना है आपको। हाँ, उसके बाद क्या है कि आपके आपसे कुछ क्वेश्चन पूछ सकता है जो बेसिक है, ठीक है, और वो क्वेश्चन डिपेंड कर सकता है उसकी प्रोजेक्ट के रिलेटेड में, जो जो जिस प्रोजेक्ट के लिए आपको इंटरव्यू हायर आपको इंटरव्यूअर इंटरव्यू ले रहा है और आपको हायर कर रहा है, उसके रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकता है। लेकिन उसके रिलेटेड भी क्वेश्चन रहेगा तो वो बेसिक ही आपसे पूछेगा, जो ये सब आपको चीज़ें जानना है, मतलब बीबीयू क्या है, जैसे बेस यूनिट है, बीटीएस क्या है, बेस ट्रांसीवर स्टेशन आरआरयू क्या है, रिमोट रेडियो यूनिट है, आरआरएच क्या है, रिमोट रेडियो हेड है, रेडियो क्या है, जीएसएम क्या है, ग्लोबल सिस्टम मोबाइल है, टाइप ऑफ एंटीना आपको बताना है कितने टाइप ऑफ एंटीना होता है, आपको मैन्युफैक्चरिंग टाइप भी बता देना है, आपको पोर्ट टाइप भी बताना है कि 2 पोर्ट 4 पोर्ट 6 पोर्ट 8 पोर्ट का होता है, ट्रांसमिशन क्या होता है ये भी बता देना है, ट्रांसमिशन हम लोग क्यों यूज करते हैं, हम लोग यूज करते हैं मीडिया पर्पज़ के लिए टू द इनेबल 2G एंड 3G एंड 4G टेक्नोलॉजी एंड 5G ऑल्सो। ऑप्टिकल केबल क्या होता है, ऑप्टिकल केबल हम लोग क्यों यूज करते हैं, ऑप्टिकल केबल हम लोग यूज करते हैं बेसबैंड टू आरआरयू कनेक्ट करने के लिए, ऑप्टिकल केबल को हम लोग सिफरी केबल भी बोलते हैं। जम्फर क्या होता है वो पूछेगा, जम्फर क्यों हम लोग यूज करते हैं, क्या होता है जम्फर, तो जम्फर हम लोग इसलिए यूज करते हैं कि हम लोग जम्फर कनेक्ट करते हैं एंटीना टू आरआरयू, अगर हमको एंटीना कनेक्ट करना होता है तो हम लोग जम्फर यूज करते हैं, आई मीन टू कनेक्ट द आरआरयू टू द एंटीना। फीडर हम लोग क्यों यूज करते हैं, ओके, फीडर हम लोग इसलिए फीडर हम लोग तभी यूज करते हैं जब मेरा जो आरआरयू है वो एंटीना से दूर इंस्टॉल किया हुआ है, ठीक है, थोड़ा सा डिस्टेंस ज़्यादा है, आई मीन 15 मीटर से ज़्यादा है, उसके उस समय हम लोग फीडर यूज करते हैं, क्योंकि 15 मीटर आई मीन टिल 15 मीटर मैनुफैक्चर जम्फर है तो हम वहाँ पे जम्फर यूज करते हैं, लेकिन एवर 15 मीटर अगर डिस्टेंस होता है एंटीना टू आरआरयू तो वहाँ पर हम लोग फीडर यूज करते हैं, ओके, वहाँ पे फीडर का यूज करते हैं, और फिर हम जम्फर भी यूज कर सकते हैं अगर मेरा फीडर हम डायरेक्ट आरआरयू में कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, कुछ डिफिकल्टी है या पे यहाँ पे सोच रहे हैं कि कुछ बैंड हो जाएगा, तो हम लोग जम्फर को फीडर में कनेक्ट कर देते हैं कनेक्टर के द्वारा, और फिर हम जम्फर को आरआरयू में कनेक्ट कर देते हैं। पावर कैबिनेट रिलेटेड जैसे हमने आपको बताया, पावर कैबिनेट रिलेटेड यूज किया जाता है पावर पर्पज़ के लिए, क्योंकि हमको सभी आरआरयू बीटीएस को पावर देना है। टाइप ऑफ टावर हम लोग जानेंगे इस वीडियो में, एंड टाइप ऑफ बीटीएस, टाइप ऑफ बीटीएस आउटडोर और इंडोर बीटीएस होता है, ठीक है, तो ये चीज़ आपको बताना है। यहाँ पे कुछ आप बेसमेंट देख सकते हैं, ये रेडियो है, आरआरयू है, राउटर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, और यहाँ पे आप देख सकते हैं इरिक्सन रेडियो सिस्टम है, ठीक है। आप मेरा चैनल पे अगर देखना चाहते हैं तो इस चीज़ें रेडियो के बारे में जानना चाहते हैं तो जान सकते हैं, अगर आप गूगल करना चाहते हैं तो गूगल करके भी आप इस सब रेडियो का स्पेसिफिकेशन सभी डिटेल आप देख सकते हैं, ठीक है। ये सब चीज़ें को आपको जानना जरूरी है, बिकॉज ये सब चीज़ें बेसिक चीज़ है जो इंटरव्यूअर आपसे पूछ सकता है, ठीक है। इंटरव्यूअर जनरली क्या होता है कि आपसे कंफर्म करना चाहता है कि आपने स्टडी किया है कि नहीं, आप मेहनती हैं कि नहीं, अगर आप इंटरव्यू देने के लिए आए हैं तो कुछ आप तो स्टडी किए होंगे, ऐसा नहीं है कि आपने सीवी में मेंशन किया और सीवी उठा के चल दिया इंटरव्यू देने के लिए, तो वो कंफर्म करना चाहता है। अगर अभी ऐसी चीज़ बताते हैं तो अच्छा फील करेगा और उसको लगेगा कि आपने कुछ मेहनत किया है और आप मेहनती बंदा है, ऐसा मतलब उसको फील होगा, तो इस चीज़ों को जानना बहुत ज़रूरी है।
और उसके बाद वो पूछ सकता है सम बेसिक कॉन्फ़िगरेशन, जैसे 2G है, 3G है, 4G है, 5G कॉन्फ़िगरेशन, ये सब पूछ सकता है। तो अगर 2G, 3G, 4G का कॉन्फ़िगरेशन आप देखना चाहते हैं, तो आप जानना चाहते हैं, तो मैं ये जो इस तरह का मैं वीडियो अपने YouTube चैनल पर डाल के रखा है, तो इसका जो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहाँ पे आप क्लिक करके आप देख सकते हैं 2G, 3G, 4G कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है। 5G का भी मैंने किया है, तो 5G का भी आप देख सकते हैं। फिर आपका ये यहाँ पे थर्ड नंबर क्वेश्चन फिर से आ गया, तो यहाँ पे पूछेगा आपको BTS क्या है, BSc क्या है, MSc क्या है, ठीक है, और इसके डिफरेंस बिटवीन BTS एंड BSc क्या है। जैसे मैंने आपको बताया था कि BTS आपका बेस ट्रांसीवर स्टेशन है, जो टावर हो आप गांव में देखते होंगे, एक टावर है, तो वो BTS है आपका। BSc क्या होता है कि जितने भी BTS होता है वो BSc से कनेक्टेड रहता है, ठीक है। BSc का भी कैपेसिटी होता है जो BTS को हैंडल करता है। जैसे वो कभी कभी क्या होता है कि जैसे लो कैप BSc है, तो लो कैप BSc में हम 60 टावर से, हम 60 BTS से ज़्यादा हम यूज नहीं कर सकते हैं। अब वो भी डिपेंड करता है आपकी कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर, मीन्स कितने RRU आपकी BTS में चल रहा है, ठीक है। तो BSc जो है कनेक्ट होता है BTS से, और ये इसके कैपेसिटी पे डिपेंड करता है, और BSc भी MSc से कनेक्ट होता है, ठीक है। और BTS एंड BSc में क्या डिफरेंट आप देख सकते हैं, ये आपका जो गांव में टावर देखते हैं और या शहर में भी टावर देखते हैं, तो ये आपका BTS होगा, और ये जो BTS आपका BSc से कनेक्ट रहता है, ठीक है। BSc कैन हैंडल मेनी BTS, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये सब डिफरेंट आपको बता सकते हैं इन शॉर्ट में। और BSc जो है आपका MSc से कनेक्टेड रहता है, MSc आपका मोबाइल स्विचिंग सेंटर हो गया, ठीक है, आप यहाँ से आप देख सकते हैं। टाइप ऑफ टावर बहुत जानना जरूरी है, क्योंकि टाइप ऑफ टावर वो पूछ सकता है, क्योंकि ये सब चीज़ें बेसिक है, ये सब चीज़ें जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि आपको वो हायर कर लेगा। अगर आप साइट पे जाएंगे, आपको अगर टावर के JVT टावर आपको पता नहीं रहेगा कि JVT है, तो आप कैसे टावर पे आप जाएंगे, ठीक है। तो आप ये सब चीज़ें को जानना बहुत जरूरी है। देखिए फर्स्ट नंबर आपका JVT है, जिसको हम लोग ग्राउंड बेस्ड टावर बोलते हैं, ये देखिए ये ग्राउंड बेस्ड टावर है, ठीक है, ये ग्राउंड पे इंस्टॉल है, इसलिए इसको ग्राउंड बेस्ड टावर हम लोग बोलते हैं। RTT हो गया, रूफ टॉप टावर, ये देखिए RTT है, ठीक है, ये बिल्डिंग है, और यहाँ पे आपका ये देखिए रूफ पे आपका टावर है, ठीक है, इसलिए हम लोग बोलते हैं इसको RTT टावर। RTP हो गया, रूफ टॉप पोल, यहाँ पे आपका छत है, देखिए ये छत है, आपका बिल्डिंग है, यहाँ पे एक पोल रहेगा, उसी पे आपका एंटीना इंस्टॉल किया हुआ रहेगा, ये आपका हो गया रूफ टॉप। सेल ऑन व्हील, देखिए आपका जो ये ट्रक पे रहेगा आपका टावर, ठीक है, ट्रक पे रहेगा, इस तरह का रहेगा, तो इसको सेल ऑन व्हील टावर बोलते हैं। RBS इनबिल्ट सॉल्यूशन, RBS क्या होता है, इंडोर बेस स्टेशन होता है, आपको जनरली ये सब एंटीना आपको बाहर देखने के लिए नहीं मिलेगा, वो अंदर में ही इंस्टॉल किया हुआ रहता है, ठीक है, तो उसको हम लोग RBS बोलते हैं। GBM क्या है, ग्राउंड बेस्ड मोनोपोल है, आप ये जो है आपका GBM है, ठीक है, रिलायंस जियो ज़्यादातर GBM साइट यूज करता है, तो इस तरह के ये GBM है, जिसको हम लोग मोनोपोल बोलते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें जानना बहुत जरूरी है, बेसिक चीज़ें जानना बहुत ही जरूरी है अगर आप इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं। तो चलिए लास्ट मोमेंट देखते हैं, लास्ट मोमेंट आपसे क्या पूछेगा, क्योंकि इससे मैंडेटरी क्वेश्चन आप पूछ सकता है और नहीं भी पूछ सकता है, लेकिन आपका 6 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछेगा ही पूछेगा, क्योंकि ये जरूरी है और इसी के लिए हम लोग काम भी करते हैं, ठीक है। तो आपको पहला नंबर क्वेश्चन पूछेगा, डू यू नो अबाउट द इरिक्सन कंपनी, तो आपको इरिक्सन कंपनी के बारे में बताना है। पहले आप गूगल कर लीजिए, ठीक है, और इरिक्सन कंपनी के बारे में जान लीजिए, कौन क्या CEO है, और इरिक्सन कंपनी का हेडक्वार्टर का कहाँ है, ये सब चीज़ें आप जान लीजिए इरिक्सन कंपनी के बारे में। और व्हाई डू यू वांट टू ज्वाइन इरिक्सन, सो अगर वो पूछेगा आप ज्वाइन क्यों करना चाहते हैं इरिक्सन, तो आप बोल सकते हैं कि इरिक्सन एक अच्छी कंपनी है टेलीकॉम सेक्टर में, और जहाँ जहाँ तक जो फीडबैक आ रहा है, तो मतलब इस तरह से आपको बताना है कि मतलब अच्छा फील हो सके। आप मतलब गूगल भी कर सकते हैं इसके लिए, ठीक है, अगर यहाँ पे आपको लग रहा है कि कुछ डाउट है, ठीक है, तो आप गूगल भी करके आप मतलब इसको आप जान सकते हैं कि इरिक्सन के बारे में मतलब आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो क्या बताएंगे। जनरली ये क्वेश्चन आपसे नहीं पूछेगा, लेकिन आप मतलब जान सकते हैं इसके बारे में। थर्ड नंबर क्वेश्चन पूछेगा, व्हाई आर यू चूजिंग टेलीकॉम सेक्टर, तो आप बोल सकते हैं टेलीकॉम सेक्टर हम इसमें टेक्नोलॉजी के बारे में हम जानना चाहते हैं, ये सब चीज़ें के बारे में मेरा अगर ये भी बोल सकते हैं आप कि मेरा फ्रेंड्स काम कर रहा है तो अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजी के बारे में बताता है, तो मुझे भी लगता है कि मैं भी टेलीकॉम सेक्टर में जाऊँ और टेक्नोलॉजी के बारे में जानूँ, उस पर काम करूँ, ठीक है, ये सब चीज़ें आप बोल सकते हैं। वुड यू विलिंग टू वर्क इन डे नाइट शिफ्ट, सो टेलीकॉम सेक्टर में डे नाइट भी काम होता है, तो आप बोल सकते हैं डे नाइट काम होता है। डे नाइट ऐसा नहीं कि आपको मतलब 24 आवर काम करना, डे नाइट शिफ्ट होता है 8 आवर का, तो उसमें आपको काम करना है।
उसके बाद फिफ्थ नंबर क्वेश्चन पूछ सकता है, टेल मी अबाउट योर स्ट्रॉन्ग एरिया एंड वीक एरिया। तो आपका जो भी स्ट्रॉन्ग एरिया है, जैसे आपने पीपीटी पे काम किया, एक्सेल पे काम किया हुआ है, या जहाँ पे भी आप काम किए हुए, अगर कैड ड्राइंग में आपको आता है, तो वो सब चीज़ें आप बता सकते हैं। वो सब चीज़ें भी आपका स्ट्रॉन्ग एरिया में आता है। वीक एरिया आपको बताना चाहते हैं तो बता सकते हैं, लेकिन अगर आप बताएंगे तो आपको नेगेटिव नहीं बताना है, ठीक है? तो मतलब ज़्यादा नेगेटिव नहीं होना चाहिए, आपको शॉर्ट में रखना है। लास्ट में सिक्स नंबर ये क्वेश्चन तो आपको पूछेगा ही पूछेगा, व्हाट आर योर सैलरी एक्सपेक्टेशन। सो आपको बोलना है एग्जैक्ट नहीं कि हमको 35 ही दो, या 30 दो, या 20 दो, 15 दो, ऐसा नहीं बोलना है आपको। मतलब एक एवरेज में बोलना है, मतलब कि सर मुझे 3 लाख का पैकेज चाहिए, या 4 लाख का चाहिए, इस तरह का मतलब आप बोल सकते हैं, ठीक है? तो ये सब चीज़ें रहा दोस्त आपको, मतलब अगर आप इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं इरिक्सन में, तो ये सब चीज़ें आपको पूछेगा, ठीक है? आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। देखिए मैं एक्सपर्ट तो नहीं हूँ, ठीक है? जहाँ तक मुझे लगता है कि आप लोग को जानकारी देना चाहिए तो मैं आपको देता हूँ, ठीक है? और ये सब चीज़ें को जानिए, अगर ये सब जो भी मैं आपको बताया हूँ यही सब चीज़ें पूछता है, ठीक है? आप ज़्यादा गोल करेंगे तो वहाँ पे ज़्यादा प्रोफेशनल हो जाता है, आपको मतलब ज़्यादा कुछ वहाँ पे दे देगा कि ये सब चीज़ें होगा, ऐसा होगा, ऐसा होगा, ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है? ज़्यादा प्रोफेशनल वो हो जाता है। तो जो मैं इस वीडियो में बताया हूँ, अब उस पर आप वर्क कीजिए, काम कीजिए। और मैंने जैसा आपको बताया कि आपको इरिक्सन कंपनी के बारे में जानना है, तो उसके बारे में जान लीजिए। और व्हाई डू यू वॉन्ट टू ज्वाइन इरिक्सन, तो अगर आपको लगता है कि मैं आपको अच्छा से नहीं बता रहा हूँ कि सर आप इसके बारे में तो अच्छा सा नहीं बताएं, लेकिन आप गूगल कर सकते हैं ये सब चीज़ें। जो पॉइंट है आपका, अपना अपना थिंकिंग होता है कि आपको कैसे बताना है, लेकिन जो भी बता रहे हैं वो पॉजिटिव में होना चाहिए, नेगेटिव में नहीं जाना चाहिए, ओके? जो इंटरव्यूअर है वो नाराज नहीं होना चाहिए आपसे, तो ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है? तो दोस्त आई होप ये भी वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कुछ पूछना चाहते हैं तो पूछ भी सकते हैं, और इंतजार कीजिए अगली वीडियो के लिए। तो जब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।